नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। तो हम भी बहुत अच्छे हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दी खांसी के लिए अदरक और गुड़ वाली गोलियां। तो चलिए बनाने स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, अदरक और गुड़ वाली गोलियां बनाने के लिए हमने ले लिया है गुड़, ये हल्दी है, अजवाइन और शहद है, अदरक और एक नींबू जो कि ऑप्शनल है। अगर आप चाहें तो डालें, ना चाहें तो ना डालें। और ये हमने ले ली है 4-5 काली मिर्च हैं, 8 से 10 लौंग हैं। इनको भी हम इस कटोरी में रख लेंगे। तो चलिए अब जो है हम गुड़ को कट कर लेते हैं। अदरक इसको गुड़ को हमको बारीक बारीक कट कर लेना है, या तो आप ग्रेट कर लीजिए, कद्दूकस में कस लीजिए, या फिर छोटा छोटा इसको काट लीजिए। हम इसको काटे ले रहे हैं चाकू से। देखिए बहुत ही आसानी से काट भी जा रहा है। ये देखिए गुड़ को हमने काट लिया है। और अब इसमें हम ये जो अदरक है इसको छील लेंगे। ये देखिए इसका पूरा छिलका हमको उतार लेना है। और इसके बाद छोटे छोटे टुकड़ों में इसको हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ये हमने अदरक को बारीक बारीक कट कर लिया है। बहुत ज़्यादा बड़े छोटे टुकड़े भी नहीं हैं और बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं हैं। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस को कर दिया है हमने ऑन। और ये देखिए, ये अदरक को हमने डाल दिया कढ़ाई में। पहले इसको हम अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए अदरक को हमने भून लिया है। ये ऊपर से सूखी सूखी जैसे हो गई है और खुशबू भी आने लग गई है इसमें। इतनी ही देर इसको भूनना है हमको। तो चलिए इसको हम सिलवट्टे पे पीस लेंगे। ये अदरक है, ये काली मिर्च, लौंग और अजवाइन, इसको भी हम सिलवट्टे पे सभी चीज़ों को पीस लेंगे। आप चाहें तो इसको मिक्सी में भी पीस सकते हैं। इसको एकदम बारीक कर लेना है हमको पीस के। तो ये देखिए, ये हमने अदरक और काली मिर्च, लौंग को, अजवाइन, सभी चीज़ों को बारीक बारीक पीस लिया है। अब हम गैस को ऑन कर देते हैं। गैस को ऑन करने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे ये जो हमने गुड़ लिया था, इसको हम कढ़ाई में डाल देंगे। और पानी नहीं डालना है, इसको ऐसे ही हम पिघलाएंगे। ये देखिए, ध्यान रहिएगा कि गुड़ जलने ना पाए, इसलिए इसको हम चलाते रहेंगे, नहीं तो गुड़ जो है हमारा जलने लग जाएगा। ये देखिए गुड़ हमारा पिघलने लग गया है। ये देखिए, अब इसमें हम डाल देंगे ये जो अदरक हमने पीसी थी, इसको डाल देंगे इसी में। ये देखिए, सभी चीज़ों को अच्छे से हम चलाते रहेंगे। मिक्स कर लेंगे इसको, अदरक और गुड़ को।
ये देखिए, अब इसमें हम ऐड कर देंगे जो हल्दी है, वो हल्दी, ताकि हल्दी भी इसी में पक जाए हमारी। ये देखिए दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी समझ में आएगा कि कैसे बनी है ये गोलियां हमारी। ये देखिए, ये थोड़ा सा इसमें लग गया है, निकल नहीं रहा। और अब इसमें हम डाल देंगे शहद। ये शहद लिया था ना हमने, सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए, इसको हमको अच्छे से पका लेना है। क्योंकि इसकी हमको गोलियां बनानी है, तो इसको हम अच्छे से पका लेंगे, वरना गोलियां इसकी बनेंगी नहीं। तो ये देखिए, गुड़ हमारा पक रहा है और इसमें हम देखिए ले लिया हमने, ये आधे से कम है नींबू। इसमें 2-4 बूंदे, बिल्कुल थोड़ा सा नींबू हमने डाल दिया है। और नींबू ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालिए, नहीं चाहिए तो मत डालिए। इसको जब तक हमें पकाना है, जब तक इसकी हम गोलियां ना बना लें, ये गुड़ बंधने न लग जाए। ये देखिए, गुड़ जो है हमारा बबल्स देने लगा। अब इसको हम कटोरी में डाल के, देखिए कटोरी में ले ली है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल लिया है और ये इस तरीके से डाल के हम चेक कर लेंगे। ये देखिए, ये देखिए, तो गोलियां हमारी जैसे बनने लगी है ना, दिखाई दे रहा है आप लोगों को ना। ये देखिए, तो अब इसको हम गैस को बंद कर देंगे। तो दोस्तों, इसको हमको छोड़ना नहीं है, बस थोड़ा सा ठंडे होने का इंतज़ार करना है। थोड़ा सा ये ठंडा हुआ और इसकी हम बना लेंगे गोलियां, वरना ये सेट हो जाएगा। तब तक इसको जल्दी जल्दी हम ठंडा कर लेते हैं, फिर गोलियां बनाते हैं इसकी। तो ये देखिए, अब इसकी हम गोलियां बना सकते हैं, वरना ये ज़्यादा टाइट हो जाएगा। तो चलिए गोलियां बनाना हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमने हाथों में लगा लिया घी, और कटोरी में भी लगा लेंगे या प्लेट में, जिस चीज़ में भी आप रखना चाह रहे हैं, नहीं तो जो गोलियां बनने आई हैं हमने, ये चिपक जाएंगी। तो ये देखिए, हाथों में घी लगाने के बाद इसको इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से इसकी हम बना लेंगे गोलियां और रखते जाएंगे। ये देखिए, ये देखिए, घी लगाने से ये हाथों में चिपकेगा नहीं हमारे। ये देखिए, इस तरीके से हमको इसकी गोलियां बना लेनी है। इस प्रकार से हम सब गोलियां बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, ये हमने सारी गोलियों को बनाकर तैयार कर लिया है। ये देखिए, तो आप लोग भी इसी तरीके से बनाइए और खांसी जुकाम से छुटकारा पाइए। तो वीडियो अगर ज़रा सी भी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।